चाइना में चलने वाली 3 ऐसी यूनिक ट्रेन जो पूरी दुनिया में सिर्फ चाइना में ही चलती हैं और किसी देश में ये आपको देखने को नहीं मिलेगी। सबसे पहले नंबर पर है स्काई ट्रेन। ये ट्रेन चाइना के वुहान शहर में चलती है, जो सीधा नहीं बल्कि उल्टा लटक कर चलती है। लेकिन इसकी खास बात यह है कि इसके फर्श पर शीशे लगाए गए हैं, जिससे इसके अंदर बैठने वाले लोगों के लिए ये सफर काफी रोमांचक हो जाता है। ऑटोनोमस मेट्रो ट्रेन। ये ट्रेन दुनिया की सबसे छोटी ट्रेन है। इस ट्रेन में छोटे छोटे 2 ही डब्बे लगे होते हैं। ये ट्रेन चलती हुई एक कीड़े की तरह लगती है, इसीलिए इस ट्रेन को वॉर्म ट्रेन भी कहा जाता है। तीसरे नंबर पर है लाइट मोनो रेल। चोंकिंग शहर में चलने वाली ये ट्रेन लोगों के सर के ऊपर से गुजरती है, क्योंकि चाइना के चोंकिंग शहर में जगह कम होने के कारण इसको घर, बिल्डिंग और रेस्टोरेंट के अंदर से ही निकालना पड़ा।